Hello everyone, welcome back to my channel. So it's me Arpita and today I got this parcel. It was a study lamp from the company Havels. So I liked the color of it because it was so vibrant, and then I adjusted it on my study desk and then I sat down to study science because मेरा यहाँ backlog हो चुका था in the chapter atoms and molecules. So यहाँ पे मैंने ये attend किया. तो यहाँ पे मेरा बैकलॉग इसी कारण से हो बिकॉज़ जब ये लाइव लेक्चर हो रहा था उस दिन मेरी मम्मा बहुत टाइम से ट्रैवल कर रही थी. सो उसी दिन वो भी घर पे आई थी. सो आई हैड टू अकम्पनी हर. इसी कारण से मैंने ये लेक्चर अटेंड नहीं किया एंड आई गॉट दिस एज अ बैकलॉग. इसके बाद आई listened a announcement over here from my PW faculty, that is Samriddhi ma'am. So those who don't know, I'm an PVN, that is a Nevian basically. So I study from PW and I'm from Neve batch. So I like the science subject too much because of Samriddhi ma'am's teaching method. तो यहाँ पे मैम अनाउंसमेंट यही कर रही थी कि इफ़ वील हैव टू अंडरस्टैंड द चैप्टर 3rd and 4th ऑफ साइंस डीपली, दैट इज़ द स्ट्रक्चर ऑफ द एटम एंड मॉलिक्यूल्स चैप्टर, तो हमें उन्हें कंबाइन करके ही पढ़ना होगा बिकॉज उनमें बहुत सारे ऐसे कंपोनेंट हैं जो कि काफ़ी हार्ड है बट एक दूसरे से सिमिलर है. और अगर हम दूसरे कंपोनेंट्स को अच्छे से पढ़ लें तो पहले वाले ज़्यादा अच्छे से समझ आएंगे. देयरफॉर शी सेड टू कंबाइन. तो इसके बाद वी स्टार्टेड स्टडिंग दैट चैप्टर. तो मैम यहाँ अपनी NCERT बुक में दिखा रही थी वो टॉपिक्स जो कि एक्चुअली हमें आज के लेक्चर में पढ़ना था. सो यूजुअली मैं अपनी NCERT बुक को अपने पास रखती नहीं हूँ जब भी मैं लेक्चर अटेंड कर रही होती हूँ. आई डोंट नो वाई बट आई हैड अ बिलीव कि जो NCERT बुक होती है उनमें कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स होते हैं जो कि हमारे लिए उतने नेसेसरी नहीं होते एंड वो PPT में भी नहीं होते बेसिकली. इसी वजह से मैं यूजुअली PPT से ही नोट्स बना लिया करती थी और NCERT बुक को देखा भी नहीं करती थी, लाइक लिटरली. So one day NPW faculty messaged me like for an survey. So I gave that survey. तो उन्होंने हमें बोला कि नहीं वी हैव टू टेक अ बुक वाइल स्टडिंग बिकॉज उससे हम लोग का अटेंशन ज़्यादा जाता है. देन आई हैड अ मिनी ब्रेक ओवर हियर इन विच आई हैड दैट एंड नूडल्स टू बट मैंने वो शो नहीं किया. एंड देन आई स्टडीड अगेन. सो मैं बेसिकली बता दूँ कि मैं यहाँ बहुत थक गई थी बट आई वॉज स्टिल प्रोकास्टिनेटिंग कि बस थोड़ा ही सा तो है, इसके बाद आई विल हैव अ वॉक. तो जब मैं थक जाती हूँ पढ़ते वक्त तो मैं 10 मिनट के लिए या फिर 15 मिनट्स के लिए वॉक पे चली जाती हूँ. और ये वाला वीडियो लेक्चर वाकई में बहुत लंबा था, लाइक 1 hour 45 minutes का, इसी वजह से. सो आफ्टर डैट आई स्टडीड एंड यहाँ पे मेरे को एक डाउट था. सो आई क्लियर्ड दैट वाइल रीडिंग दैट. एंड एक चीज़ मैं बता दूँ कि मैं अपने नोट्स लाइव लेक्चर के साथ ही बना लेती हूँ, लाइक अटेंड करते वक्त मैं किसी अदर वेबसाइट से नोट्स नहीं बनाती. सो दिस वाज ऑल दैट आई स्टडीड एंड ये बहुत ही ज़्यादा ही था, लाइक बहुत ज़्यादा. एंड यहाँ पे मैंने 2 एक्सपेरिमेंट्स पढ़े थे ऑन एटम्स कंस्टिट्यूएंट, दैट वाज इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन कैसे डिस्कवर हुए थे एंड उनको किन्होंने डिस्कवर किया था. सो आफ्टर डैट आई वॉज स्टिल स्टडिंग. तो यहाँ पे मैं लाइव लेक्चर अटेंड कर रही थी ऑफ द सेम टॉपिक ओवर देयर. सो यहाँ पे स्ट्रक्चर ऑफ एटम पढ़ रही थी एंड आई वॉज डन ओवर हियर. सो मैम वॉज डूइंग द थैंक यू पेज एंड आफ्टर डैट आई टुक अ ब्रेक ऑफ वॉक. सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय.